देने से सीन का पूरा फील कैसे हवा में डिसअपियर हो जाता है। अब तक यकीन नहीं हुआ? आइए आइए एक और एक सीन देखते हैं एक मूवी का। क्या आप इमेजिन कर सकते हो इन सीन्स को विदाउट साउंड इफेक्ट्स? चलिए आपको इमेजिन करने की भी जरूरत नहीं है, मैं खुद ही दिखा देता हूं। अब फ्रेंड्स आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक सवाल पूछना चाहूंगा कि आपको टीवी शोज या फिल्म्स में से कोई एक ऐसी सीन याद है जो सीन ने आपके मन में एक बहुत ही गहरा छाप छोड़ा था? जी चाहता है गले से क्या आपने कभी ये सोचा है कि सीन को मेमोरेबल बनाने में साउंड इफेक्ट्स का कितना रोल था? I mean, मुझे याद है जब मैं बचपन में कार्टून्स देखता था तो उसमें डॉग्स के फ्लोर पे चलने तक की आवाज आती थी। और मुझे कुछ ही सालों पहले ये चीज पता चली कि साउंड इफेक्ट के द्वारा अलग से क्रिएट की जाती है। जानना चाहते हो कैसे? तो फिर ये देखिए। In Hollywood, everything is magic and make-believe. यार किसने सोचा था कि इतनी ऑर्डिनरी चीज से ये साउंड बनाई जाती है? एक बर्फीले रास्ते पर चलने के फुटस्टेप्स की आवाज ऐसे बनाई जाती है। Hear that familiar crunch, which we use cornstarch. Your ear hears snow. और घोड़े के दौड़ने की कुछ ऐसे। Jack Foley came in and he thought, if I do those sounds. यहाँ तक कि बादल के गरजने की आवाज भी साउंड इफेक्ट्स के द्वारा ही बनाई जाती है। Start. It's an interesting dance. There's really nothing that we can't do. And this will actually make you think. क्या कमाल है बॉस। अब फ्रेंड्स एक जमाना हुआ करता था जब साइलेंट फिल्म्स बनती थी और इन मूवीज में कोई भी साउंड नहीं होता था, बस सिर्फ एक बैकग्राउंड सा म्यूजिक। ये बैकग्राउंड म्यूजिक लगाया जाता था उस मूवी के उस पर्टिकुलर सीन के इमोशंस को और एनहांस करने के लिए। और ये एक तरह का जमाना और इसके चलते फिल्म मेकर्स के लिए एक नई प्रॉब्लम खड़ी हो गई। यार उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि फिल्म में होने वाले एक्शन को और ज्यादा एनहांस करके और रियलिस्टिक कैसे बनाया जा सके। और जैसे कि कहा जाता है कि नेसेसिटी इज द मदर ऑफ ऑल इन्वेंशन, वैसे ही जरूरत के हिसाब से फिल्म प्रोडक्शन में एक खास डिपार्टमेंट का रोल शुरू हो गया, जिसकी जिम्मेदारी थी कि वो फिल्मों में होने वाले खास एक्शंस को और बेहतर बनाकर एनहांस करके दर्शकों के सामने पेश कर सके। इस डिपार्टमेंट का नाम था द साउंड इफेक्ट डिपार्टमेंट और उनका खास काम यह था कि फिल्म में होने वाले एक्शन सीन्स के लिए ये अलग कर उन साउंड इफेक्ट्स की आवाज जो सेट पर नहीं कैप्चर किए जा सकते थे, जैसे कि फॉर एग्जांपल। और ये साउंड इफेक्ट्स पहले से ही रेडियोज में यूज किए जा रहे थे एक्शन को दर्शाने के लिए, मगर अब टॉकीज के आने के बाद उनका यूज अब फिल्मों में भी शुरू होने लग गया। इन साउंड्स को फिल्मों के लिए डिजाइन करने वाले सबसे पहले आर्टिस्ट थे जैक फॉली और उन्हीं के नाम से आज भी ये काम करने वालों को दी फॉली आर्टिस्ट कहा जाता है। साउंड इफेक्ट्स को क्रिएट करने की जिम्मेदारी फॉली आर्टिस्ट और साउंड मिक्सर्स की होती है, जो इन्हें बंद स्टूडियोज में अपना दिमाग खसा खसा कर बनाते हैं। और ये आर्टिस्ट अगर अपना काम ठीक से भी करते हैं तो भी आपको पता नहीं चलता। I mean, किसी सीन में रियल साउंड को यूज किया होगा, किसी सीन में आर्टिफिशियल साउंड। इन लोगों को कैसे क्रेडिट मिले इनके काम की अगर आपको नहीं पता। एनीवे फ्रेंड्स, चलिए देखते हैं ये कैसे तरह तरह के साउंड्स निकालते हैं। सो फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले आजकल स्टॉक मार्केट का बहुत ही ट्रेंड छाया है, लेकिन बिना किसी नॉलेज के इन्वेस्ट करना मतलब खुद का घाटा करवाना। लेकिन वरी नॉट फ्रेंड, मोतीलाल ओसवाल एक बहुत ही ट्रस्टेड ब्रांड है विद ओवर 10 लाख कस्टमर्स एंड 30 इयर्स एक्सपीरियंस। आपको एक फ्री डीमैट अकाउंट और जीरो मेंटेनेंस चार्जेस के साथ साथ एक पर्सनल स्टॉक एडवाइजर भी प्रोवाइड करता है, जो आपको सारी इंफॉर्मेशन देगा कि कौन से शेयर्स खरीदना है और कौन से बेचना है, विद डेली, वीकली एंड मंथली इन डेप्थ रिपोर्ट्स। इसके अलावा आपको 230 प्लस कंपनीज के 30,000 प्लस रिसर्च रिपोर्ट्स भी मिलेंगे। तो बस जल्दी आओ और इंस्टॉल कर लो ऐप, क्योंकि 3,000 के डिस्काउंट कूपन्स और 1000 ब्रोकरेज कैशबैक आपका इंतजार कर रहा है। ये एक सिक्योर ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है जहां पर आपको सिर्फ अपना आधार कार्ड, पैन कार्ड और बैंक प्रूफ चाहिए होगा अपना एक फ्री डीमैट अकाउंट खोलने के लिए। द लिंक इज इन द डिस्क्रिप्शन। बचपन से हम सब तो डिज्नी के कार्टून्स देखते आ रहे हैं।
और क्योंकि डिज्नी के पुराने कार्टून्स में डायलॉग्स नहीं होते थे तो साउंड इफेक्ट्स का यूज और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो गया। इतने अलग किस्म के साउंड इफेक्ट्स जैसे आप देख सकते हो पुराने जमाने में ये सारी चीजें आखिर कैसे क्रिएट की गई होगी। और अगर अब हम बात करें पुराने जमाने के कुछ बहुत ही डरावने हॉरर फिल्म्स की, जैसे द एग्जॉर्सिस्ट और द ग्रज, तो इसमें भी जो साउंड इफेक्ट्स यूज किए गए हैं उसी की वजह से तो आपको डर लगता है। बाकी अगर भूत तो ऐसे ही आ जाए विदाउट साउंड इफेक्ट तो कॉमेडी ज्यादा लगेगा। नंबर 1 हॉरर सीन। ये मेरी भी फटी। इस सीन में एक ऐसे भूत के बारे में बताया है जिसकी गर्दन टूट जाती है और जब वो एक्टर्स को दिखाई देती है तो उसकी टूटी हुई हड्डियों की रेंगते हुए करकराती आवाज आती है। फॉर कंपैरिजन ये आवाज कुछ इस तरह है जैसे कोई ग्लास में नाखून खरोच रहा हो। मगर फिल्म में ये कर्राने की आवाज खुद इसके डायरेक्टर ने ही दी। इस फिल्म के डायरेक्टर को पहले से ही ये आवाज निकालकर अपने दोस्तों को डराने की आदत थी और जब इस फिल्म को बनाने की बारी आई तो जनाब खुद खड़े हो गए विदाउट एनी इनविटेशन। वेल, मैट डेविस एक साउंड डिजाइनर है जो खुद इन सभी आवाजों को अपने साउंड स्टूडियो नेम स्टूडियो अननोन में बनाते हैं और किसी की खोपड़ी कुचलने की आवाज बनाने के लिए आप यकीन भी नहीं करोगे कि वो करते क्या है और किस चीज का इस्तेमाल करते हैं। गेस करना चाहोगे? वेल फ्रेंड्स, इस साउंड को निकालने के लिए वो एक मामूली से शिमला मिर्च को यूज करते हैं। कहां एक शिमला मिर्च और कहां पर एक खोपड़ी को कुचलने की आवाज। साउंड इफेक्ट्स तेरा क्या करूं मैं लिहाज। नंबर 2 मेटालिक साउंड्स। फ्रेंड्स, आप लोगों ने स्टार वॉर्स मूवी तो देखी होगी। उसमें जो कैरेक्टर होता है BB-8, उसके स्लाइड करने की आवाज का साउंड इफेक्ट आपको पता है कैसे क्रिएट किया गया है? वेल, इसके लिए एक बहुत ही अनोखी चीज का इस्तेमाल किया गया है जो है अपना डिस्को बॉल। मगर ये कोई सरप्राइजिंग चीज नहीं है क्योंकि इस वीडियो को अगर आप अंत तक देखोगे तो आगे आपको पता चलेगा कि कैसे कैसे अनोखी चीजों का इस्तेमाल किया जाता है टू क्रिएट साउंड इफेक्ट्स। एनीवे, बैक टू डिस्को बॉल। सो द फोर्स अवेकन्स की एक सीन में BB-8 को रेत पर स्लाइड करते हुए दिखाया गया था और इस सीन को और भी ज्यादा रियल बनाने के लिए फॉली आर्टिस्ट ने एक डिस्को बॉल को रेत पर घुमा के ये साउंड इफेक्ट क्रिएट किया था और बस उन्हें सिर्फ एक ही चीज का ध्यान रखना था कि बॉल की स्पीड BB-8 की रोलिंग स्पीड से बिल्कुल मैच करे। और बस यही नहीं फ्रेंड्स, बल्कि इन फिल्मों के अन्य सीन्स में जब स्टॉर्म ट्रूपर्स चलते हैं तो उसके लिए भी एक अलग सा साउंड इफेक्ट क्रिएट किया जाता है। उसको बनाने के लिए इस लड़की ने एक मोटरसाइकिल, हेलमेट, रोलर स्केट्स और एक लेदर जैकेट का इस्तेमाल किया था। इन अजीब सी अलग अलग चीजों को इस्तेमाल करके उसने ये साउंड इफेक्ट क्रिएट किया था एंड दिस वाज सर्टेनली अनएक्सपेक्टेड, राइट? नंबर 4 हॉबिट। Why the halfling? Why Bilbo Baggins? Absent is because I'm afraid. अब यार, क्या आपको पता है कि मूवीज में दिखाई देने वाली बस्ती वालों को ड्रैगन से डरकर चीखते हुए भागते दिखाया गया था और इन आवाजों को क्रिएट करने के लिए सेट पे काम करने वाले लोगों, उनके दोस्तों और उनके रिश्तेदारों को जमा किया और फिर उन्हें चीखते चिल्लाते हुए रिकॉर्ड किया। आई कैन से मजा आया होगा। नंबर 5 एनिमल साउंड्स। फ्रेंड्स, आपने पहले तो ये देखा ही है कि कैसे घोड़े के चलने की आवाज क्रिएट की जाती है, मगर आइस एज मूवी में मैनी द वुली मैमथ के कैरेक्टर के चलने की आवाज को कैसे बनाई होगी आपको पता है? वेल, उसके लिए फॉली आर्टिस्ट मार्को कॉन्स्टेंजो को अपने क्रिएटिविटी के जलवे दिखाने पड़े थे। तो उन्होंने अपना थोड़ा सा दिमाग लगाया और सोचा कितने बड़े जानवर के चलने की आवाज आखिर किस तरह से दिखा सकते हैं और उन्होंने फिर इसी जानवर के साइज से इंस्पिरेशन ली और एक लेदर पीस से कवर्ड एक झाड़ के ट्रंक को यूज किया और बना डाला दिस साउंड इफेक्ट। अब जानवरों के साउंड्स क्रिएट करने के लिए उनके आकार, उनके साइज का बहुत ही ज्यादा ध्यान रखना पड़ता है। एक बड़े जानवर के साउंड इफेक्ट को क्रिएट करने के लिए एक दमदार चीज यूज की जाती है और एक छोटे जानवर, उसके लिए क्या यूज किया होगा? मिसाल के तौर पर एक
ड्रैगन फ्लाई उसके उड़ने के साउंड को कैसे क्रिएट किया होगा। 1997 में बनी मेन इन ब्लैक मूवी के ओपनिंग सीन में एक ड्रैगन फ्लाई को दिखाया गया था और मार्क भाई को कहा गया था कि इस क्रीचर के उड़ने की साउंड जरा निकालो। मार्क लग गया अपने काम पे और उसने कई सारी चीजों से एक्सपेरिमेंट किया और आखिरकार उसे एक ऐसी चीज मिली गई जो ड्रैगन फ्लाई के साउंड को परफेक्टली रिक्रिएट कर सकी और वो था एक हैंडहेल्ड फैन। बिल्कुल एक छोटा सा नन्हा सा मुन्हा सा फैन जब चलता है तो उसकी आवाज कुछ इस इंसेक्ट की तरह आती। और उड़ने से याद आया, परिंदे उनका क्या, उनकी आवाज को कैसे रिक्रिएट करोगे? वेल, मार्क भाई ने उसके लिए ग्लव्स का इस्तेमाल किया। और क्या तुम लोगों को जरा सा भी लगा कि ऐसे आम सी चीज से पंछी के उड़ने की आवाज निकलेगी? नंबर 6, टी-रेक्स की दहाड़। अब यार मुझे नहीं लगता कि ऑडियंस में से कोई ऐसा होगा जिससे जुरासिक पार्क की मूवी नहीं देखी है और उसमें आपने देखा होगा कि कैसे डायनासोर्स, दरिंदे कैसे चबा चबा के खाते हैं।